लेना लेके हेलो यूट्यूब फैमिली, नमस्ते प्रणाम। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, यूट्यूब पर आने के लिए हिम्मत और हौसले की ज़रूरत होती है, क्योंकि यूट्यूब पर जब वीडियो डालते हैं, लोग देखते हैं अगल बगल के घर की, तो बहुत कुछ बोलते हैं। लेकिन उसके लिए मतलब हम वो ये नहीं सोचते हैं कि कोई हमारे बारे में क्या बोलता है। जब हमारी सोच सही रहेगी तो कोई हमें कितना गलत कर ले, गलत नहीं कर सकता। कि अगर भगवान हमारे साथ हैं तो हमें कब तक कोई गलत साबित करेगा? खुद उसी को गलत साबित कर देंगे भगवान। तो आप लोग प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि जिस दिन मतलब हमारा भी चैनल खड़ा हो जाएगा, हम उससे कुछ कमाएंगे, तब आप लोगों को बताएंगे कि कौन हमें क्या बोला, कौन हमें क्या कहा, कौन हमें कितना सपोर्ट किया। सबके बारे में बताते हैं ना यूट्यूब पर, जो लोग बड़े यूट्यूबर हैं, घर परिवार गांव सबके बारे में बताते हैं कि कौन क्या सोचता था पहले जब हम कुछ नहीं करते थे। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को देखिए अच्छे से और उसको लाइक शेयर सपोर्ट करिए। यही यूट्यूब फैमिली से हमारा हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप लोग प्लीज़ हमें आगे बढ़ाइए। और इतना हौसला जुटा के आ गए हैं यूट्यूब पर, तो यहाँ से खाली हाथ ना जाए, बस यही हमारी आप लोगों से विनती है। और तो कितने लोग ऐसे भी हैं कि यूट्यूब पर मतलब वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, फिर उसको अनसब्सक्राइब कर देते हैं, डिसलाइक कर देते हैं। ऐसी सोच रखने वाले लोग भी हैं इस दुनिया में। तो आप लोग हमारी हिम्मत को ना